Alright, so hello and welcome back to KDB Vlogs. Welcome to day 1 of my Sikkim series 2025. Alright, so आज है वो दिन जिस दिन हम राइड करने वाले हैं. So basically आज हम रात को राइड चालू करने वाले हैं and आज से मैं रोज़ अपनी राइड का एक लाइव अपडेट आपको देता रहूँगा. बेसिकली व्लॉग्स जो है वो शूट करूँगा बट देन वो बाद में आएंगे वंस आई एम डन विथ माई राइड. बट देन आई विल कीप ऑन गिविंग शॉर्ट्स ऑफ माई व्लॉग ऑन अ डेली बेसिस so that you can enjoy with me in real time. Alright, so पैकिंग सारी हो गई है. ये है मेरी सैडल्स एंड इसमें मेरे जूते हैं, वो है मेरी टैंक बैग एंड ये हो गया मेरी पीछे टेल बैग. नाउ टेल बैग मैंने बहुत लाइट रखी है सो दैट प्रॉब्लम ना हो. एंड दीज आर द हेलमेट्स एंड माई गैजेट्स. वी आर टेकिंग अ स्मॉल नैप एज ऑफ नाउ बिकॉज थोड़ा लेट हो रहा है. मैं आपको बताऊंगा मेरे वीडियो में कि क्या हुआ है. वन ऑफ माई फ्रेंड इसकी बाइक को लेके बहुत पिछले एक हफ्ते से इशू हो रहा था, तो एंड मोमेंट में अभी कुछ देर पहले उसको उसकी बाइक मिली है एंड अब जाके वो बेचारा पैक करेगा, अपनी बाइक को लोड करेगा, सब कुछ करेगा. सो वो डिले हो रहा है. मैं जा रहा हूँ फ्रॉम कैलकाटा टू फर्स्ट डेस्टिनेशन दैट इज कालिम्पोंग एंड इट्स गोना बी अ वन वे राइड विथ माई पिलियन एंड 2 अदर फ्रेंड्स ऑफ माइन. वी विल राइड थ्रू द नाइट. पूरी रात हम बाइक चला के जाएंगे एंड उसके बाद पहुँचेंगे कल सुबह पहाड़ों के बीच. ऑलराइट, सो नहा धो के रेडी हम हो गए हैं. बाइक मेरी लग गई है, अब सामान लोड करना है और मैं तो रेडी हो गया हूँ. मेरी वाइफ भी रेडी हो गई है, माई पिलियन एंड माई बर्थडे गर्ल. ऑलराइट, सो करीबन 40 मिनट लग गए मुझे अपनी बैग्स पैक करने में बिकॉज बहुत दिनों बाद मैं बैग पैक कर रहा हूँ. बाय द वे दिवाली की चमक बहुत अच्छी लग रही है अपार्टमेंट में. एंड देयर इज़ माई बाइक. पूरी ऑलमोस्ट लोड हो चुकी है, बस टैंक बैग एंड उसके सारे कवर्स स्लीव्स बाकी है. देयर यू गो. सो आई एम यूजिंग बोथ द सैडल्स एंड सैडल्स के पीछे आई एम यूजिंग दिस नेविगेटर बैग. वैसे तो ये बहुत पीछे है, सो आई हैव टू बी लिटिल केयरफुल दैट बहुत ज़्यादा वेट पीछे ना रहे. वाइफी कैसा चल रहा है आपका? गुड. दिस सीट, अच्छा ये जो सीट मैंने ली है ये बहुत काम की है. This is by Grand Pit Stop and it's a blessing as my wife says and we are right now at Kalyani Highway. चलते हैं आगे. Further update आपको तब देंगे जब हम रुकेंगे कुछ खाना खाने. Alright, so there's been an accident कहीं पे और हम हैं ब्रिज पे. यहाँ से रास्ता पूरा खाली बट हम कुछ कर नहीं सकते because there's dead stop jam. Cops and all are rushing. Looks like a big head-on collision and maybe couple of people dead.